Good evening, friends. Very warm welcome from Jaipur branch of CIRC of ICI. Today, on the theme of Swachh Bharat Abhiyan, we have kept a special webinar for our members, namely Cyber Swachhta. As we all know, along with the around surroundings, we have to keep our computers, our laptops, and digitally, we have to maintain, sanitize ourselves so that the workflow and the environment is neat and clean all around in the digital world. And for that also, we have Mr. Sanjeev Sanghi sir from Kolkata, who's a tech savvy fellow chartered accountant with 22 years of experience as an entrepreneur in international fintech industry. So fintech means financial technology industry. He works with hundreds of overseas clients and end-to-end tech-based consulting and accounting solution he has been providing. And for this, he has authored the book, The Digital Professional, which provides a guiding light to his fellow professional to upskill themselves by greatly leveraging technology in their operations. He is also a founder of Digital Accountants, an initiative to bridge the gap between technology and accountants by empowering the accounting community with practical knowledge. He has experience of training and counseling in hundreds of academic institutes, professional bodies, and study circles all around the globe. He has taught QuickBooks Online, Accounting Package, Advanced Excel, and other invaluable accounting software to hundreds of professionals and have trained themselves all around the India. And he has been a co-opted member of Digital Accountancy and Assurance Board of India, of ICI. And he is also the chairman of IT Committee of Association of Corporate Advisors and Executive, ACAE, and MCCI, and advisors to reputed forums. He has served as a secretary of EIRC, Eastern India Regional Council of ICI previously. And he has started Bhavishya Kiran initiative to train young graduates. I mean, the list is very high. And without wasting any further time, I would like to invite the chairman of Jaipur branch, Sri Akash Badgoti ji, for his welcome address. Akash ji. Thank you, Akhil. And with so much experience from Sanjeev Sanghi, I suppose you have an introduction. We are still both excited. I on the behalf of Jaipur branch welcome Sanjeev Sanghi sir. Sanjeev sir, मैं बताऊंगा कि हम लोग पूरे ये डे जो है हम इसको एक फोर्टनाइट सेलिब्रेशन के उसमें कर रहे हैं. एंड व्हेन इट कम्स टू यू नो स्वच्छ भारत, हमें जब ये हमने सोचा तो हमारे दिमाग में बस बिल्कुल क्लिक किया क्या कि क्यों ना इसको एक फिजिकली स्वच्छ भारत की जगह अपन इसे डिजिटल प्लेटफॉर्म पे भी अपन इसको स्वच्छ हमारे जो वी एज अ चार्टर्ड अकाउंटेंट, हमें ये देखा कि हमारा जो सिस्टम है वो मतलब कंटिन्यूसली एक तरीके से डस्टबिन बनता जा रहा है. हम अगर कोई फाइल को ढूंढना चाहते हैं तो वो मिलती नहीं है, या मिलती है तो वो सेम फाइल हमारे को मल्टीपल फोल्डर्स में ही मिलेगी, यू नो. या हम उसको ऐसा देता है जो मल्टीपल फोल्डर्स में पड़ा है बट हम उसको कभी क्लीन नहीं करते, एंड देन फिर हम कंप्लेन करते कि हमारा सिस्टम स्लो हो गया या यू नो लॉट मेनी प्रॉब्लम्स. तो आई थिंक मैं जब अक्सर से डिस्कस किया तो बोला कि आप इस तरीके से प्रोग्राम करते हैं एंड चेयरमैन जयपुर ब्रांच अखिल, हु हैज बीन द कोऑर्डिनेटर फॉर दिस होल इवेंट, ऑल अदर मेंबर्स, लेडीज एंड जेंटलमैन. आई थिंक वी हैव अ वेरी स्मॉल gathering, but then we can have lot of interaction with each other. So we'll make it system live on YouTube. Very good. No issues, sir. No issues. तो साइबर स्वच्छता जो है ये बहुत अच्छी सोच है, बहुत ही पावरफुल सोच है, और
एंड एज राइटली सेड बाय द चेयरमैन, ये सोच को जस्ट वन सेकेंड, मेरी एक कलीग भी ज्वाइन करेगी, मैं उसको लिंक दे देता हूँ. तो ये सोच बहुत अच्छी है, और इस सोच में जो अपनी स्वच्छता की बात कर रहे हैं ना सर, इट इज बेसिकली क्लीनिंग ऑफ कंप्यूटर्स एंड सिक्योरिंग आवर कंप्यूटर्स. एंड व्हेन वी टॉक कंप्यूटर्स, हम लोग के लिए एक बहुत जरूरी चीज है जो आकाश ने स्टार्ट में कहा था कि हमारे अंदर डिसिप्लिन की प्रॉब्लम है. एंड मैं ये टॉपिक में बहुत सारी वैरायटीज लाने की कोशिश करूंगा, अपने कोशिश करेंगे कि आधा घंटा से 40 मिनट्स तक अपने इसमें बात करेंगे. आई विल हैव वन ऑफ माय कलीग सरिता हु इज गोइंग टू जॉइन इन अदर 5 or 10 मिनट्स, जो आपको कुछ डेमो दिखाएगी. मैं भी आपको कुछ डेमो दिखाऊंगा हाउ वी कैन डू इट टुगेदर, एंड देन वी विल बी हैप्पी टू आंसर क्वेश्चंस जो आपके प्रैक्टिकल यू नो सिचुएशन, बिकॉज अगर ये इंटरेक्टिव रहेगा तो ये सेशन, क्योंकि छोटी ग्रुप है तो इंटरेक्शन में ज्यादा मजा आएगा. अगर वही 100-150 लोगों की ग्रुप होती तो अपने, और फिर अपने देखेंगे क्या कर पाएंगे. सो मैं इसको 3-4 रूप में बांटता हूँ. आई जस्ट लेट मी शेयर माई स्क्रीन. यस, आई होप यू कैन सी माई स्क्रीन. ये कुछ समय पहले मैंने एक 50-50 टेक्नोलॉजी फॉर सीनियर प्रोफेशनल्स, ये मैंने लॉन्च की थी विद इंस्टीट्यूट ऑफ चार्टर्ड अकाउंटेंट्स ऑफ इंडिया. इसमें हम लोग ने जो भी सीनियर चार्टर्ड अकाउंटेंट्स है जो 50+ ईयर्स के हैं, और एंड दे हैव वेरी बेसिक नॉलेज अबाउट कंप्यूटर्स एंड टेक्नोलॉजी, हम लोग ने उसमें क्या किया था, उसमें उनको बताया था कि दे आर 50 डिफरेंट एरियाज वेर यू कैन वर्क ऑन टेक्नोलॉजी, जिसमें वी टॉक्ड अबाउट डिजिटल वर्ल्ड, वी टॉक अबाउट ईमेल्स, हाउ यू कलेक्ट डेटा, हाउ यू कीप इन टच विद फैमिली एंड फ्रेंड्स, हाउ यू मेंटेन हेल्थ ऑफ योर कंप्यूटर, जिसमें हम लोग प्रैक्टिकल डेमो करने वाले हैं. Then we talked about transformation, कि आज ये जो बदलाव है, ये जो change है, जो हम लोग आज इतने सालों से हम लोग एक regular compliance work कर रहे हैं. मेरी जो profile पढ़ी गई थी, मैं उसमें कुछ एक चीज add करना चाहूँगा आप लोग को, कि मैं आज 20 साल से अमेरिका का काम करता हूँ. All my clients are in US and we work for more than 600 clients in US. और आज के डेट में यू विल बी हैप्पी टू नो कि आई डोंट नीड अ फिजिकल लोकेशन, विच मीन्स विथ माय लैपटॉप इन हैंड आई कैन एक्चुअली वर्क फॉर एनी पर्सन एनीवेयर. सो हमारे सारे क्लाइंट्स वर्ल्ड के हर कोने में हैं, हमारी जो टीम है वो घर से बैठ के काम कर रही है. इनफैक्ट माय टीम इज नॉट ओनली इन इंडिया, माय टीम इज इन सिंगापुर, माय टीम इज इन इंडोनेशिया. सो हमारी टीम जो वर्किंग टीम है वो भी आज वर्ल्ड के हर कोने में है, और क्लाइंट्स हर कोने में. तो ये जो स्वच्छता की बात आ रही है, ये तब पॉसिबल है जब हम मल्टी लोकेशनल हो सके. एक कंप्यूटर के अंदर कुछ फाइल को डिलीट करना, कुछ फाइल को ऑर्गेनाइज करना, उसको एक प्रॉपर फोल्डर में डालना, एक फोल्डर का प्रॉपर डिसिप्लिन बनाना और उसको एक प्रॉपर आर्किटेक्चर में क्रिएट करके वो करना इज अ 5 मिनट्स जॉब, इट्स नॉट अ बिग डील. फिर उसको रेगुलरली फॉलो करना. बट मोर इम्पॉर्टेंट टूडे इज कि सोच बदलना. ये जो सोच बदलने की बात है उसमें मैं आता हूं पहले कि आज के डेट में हमें सीखना होगा हाउ वी कैन अडैप्ट, कैसे हम अपने आप को नई स्थितियों के साथ अडैप्ट करें. आज भी अगर हम कंप्यूटर को एक डब्बे के हिसाब से देखेंगे, एक मशीन के हिसाब से देखेंगे, तो हम उसमें कभी भी अपने आप को वो नहीं कर पाएंगे, उसमें सीरियस नहीं हो पाएंगे. टूडे The computer which we work on is just a medium. जो physical files की बात हो रही है वो अब computer में रहती ही नहीं है. It is all on the cloud. So मैं आपसे एक बहुत important question पूछता हूँ. अगर मैं आपसे, जैसे मैंने कहा था कि interactive session बनाते हैं, if I say what is cloud computing, क्या आप में से कोई बता सकता है what is cloud computing? Just chat में अगर आप लिखना चाहो या फिर आप unmute करके बोलना चाहो. If I ask you a word called what is cloud computing, can you tell me that? Anyone? किसी ने सुना है इसके बारे में? Sir, the server that we maintain on a local host or locally, that has been completely transformed to a cloud or
we have taken software as a service. As a server, we have already rented out. And on that, all that computing processes like installation of our accounting softwares and all, that is being done on cloud. Very good answer. तो मैं इसी को एड ऑन करके बोलता हूँ जो अखिल ने कहा वो परफेक्ट आंसर है कि आज हम अगर इंटरनेट के थ्रू कोई भी वेबसाइट में जाते हैं लाइक यू टॉक अबाउट 90% लोग गलती क्या करते हैं वो बोलते हैं हमारा डेटा अगर क्लाउड में है तो वो क्लाउड कंप्यूटिंग है वो सिर्फ 50% आंसर है वो 100% आंसर नहीं है बट अगर हम अकाउंटिंग क्लाउड में कर रहे हैं अगर हमारा रिसोर्स मैनेजमेंट क्लाउड में हो रहा है हमारा डेटा मैनेजमेंट क्लाउड में हो रहा है हमारे जितनी भी जरूरत की चीज है जैसे हमारा पासवर्ड मैनेजमेंट क्लाउड में हो रहा है हमारे पूरे फोल्डर मैनेजमेंट क्लाउड में हो रहा है और उस तरह के टूल्स में हम काम करते हैं तो उसको क्लाउड कंप्यूटिंग बोलते हैं अब उसकी स्वच्छता से क्या रिलेशनशिप है देखिए जैसे ही हम एक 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 अलग सर्वर में जाते हैं तो हम एक प्रोफेशनल्स के पास चले जाते हैं एंड व्हेन वी गो ओवर देयर इट मेक्स आर लाइफ मच इजियर बिकॉज उनके पास ऑटो बैकअप होता है उनके पास मिररिंग होता है और 99% लोग ये डरते हैं कि भैया अगर हम अपना डेटा को अपने कंप्यूटर से उठा के वहां पर रखें इज इट सेफ इज इट सिक्योर इट इज मच सिक्योर देन वॉट वी आर डूइंग इन अ लोकल कंप्यूटर देखिए सिक्योरिटी 100% तो कभी होगी नहीं बट इसके द्वारा क्या हो सकता है कि हम एक प्रोफेशनल टीम एक प्रोफेशनल कंपनी को अपना डेटा देते हैं विच इज 100% फुल टाइम ऑन अ रन टाइम मैं छोटा सा प्रेजेंटेशन आपके सामने शेयर करना चाहूंगा एंड देन वी विल गो बैक एंड फोर्थ इनटू डिफरेंट थिंग्स एंड देन आई विल रिक्वेस्ट सरिता मे बी आफ्टर 10-15 मिनट्स टू शो यू अ क्विक डेमो ये मैं 10 मिनट पहले ही ये प्रेजेंटेशन बनाया था बिकॉज मैं लाइन से आज सुबह से प्रेजेंटेशन कर रहा था रॉबर्ट मिलर ने बहुत अच्छी बात बोली थी और ये अपने को समझनी बहुत जरूरी है ही सेड कि आज के डेट में दो ही तरह की कंपनी है एक जिसको हैक कर लिया गया है और जिसका हैक होना बाकी है आप बात को समझिए मतलब जो आज हम चार्टर्ड अकाउंटेंट्स बैठे हुए और हमें लगता है कि यार फलाना का हुआ फलाना का नहीं हुआ हमारे साथ कभी भी हो सकता है एंड देन वी गेट रैंसमवेयर आज आप फेसबुक में बहुत सारे अटैक्स देख रहे होंगे एवरी डे आप कोई ना कोई प्रोफेशनल का देखते होंगे कि उनकी फोटो लेके एक फेक आईडी क्रिएट हो जाती है एंड देन दैट पर्सन सेंड फ्रेंड रिक्वेस्ट टू एवरीवन और फ्रेंड रिक्वेस्ट भेजने के बाद क्या होता है कि जब आप उसके फ्रेंड बन जाते हो थिंकिंग दैट इट इज योर फ्रेंड फिर वो आपसे एक पैसे की रिक्वेस्ट मांगता है कि मुझे अर्जेंट नीड है इस पैसे की आप मुझे पैसे दीजिए ये बहुत छोटे छोटे जिसको फिशिंग अटैक बोलते हैं जिसको कई तरह के सिक्योरिटी अटैक्स बोलते हैं ये होना शुरू होता है किसी तरह से हमारे पास बहुत अच्छी हैबिट क्या होती है हमारा वाईफाई का पासवर्ड हमारा नाम होता है या हमारा कंपनी का नाम होता है और हम उसको बहुत प्यार से रखते हैं और हमको पता नहीं होता कि वो कितना सॉफ्ट टारगेट है कि कोई भी आपके वाईफाई में अगर एक्सेस कर लिया तो वो आपके सारे सिस्टम में चला गया वो आपके नेटवर्क में चला गया और हम इतने समझदार है कि हम पासवर्ड की फाइल का नाम भी पासवर्ड ही रखते हैं तो हम उसमें अपना सजा के पूरा रखते हैं ये हमारा GST का पूरा पासवर्ड है ये हमारे बैंक के पासवर्ड्स है ये हमारे और पूरा प्लेट में खाना सजा के हम रखते हैं और उसको कहते हैं कि भैया तू आ और ये सारा एक्सेस कर ले सो वी आर द मोस्ट सॉफ्ट टारगेट्स फॉर दीज साइबर अटैक्स और हमें ये बहुत जरूरी है एक डिसिप्लिन बनाने की अपने अंदर और डिसिप्लिन तब बनेगा जब हम वैसी माइंडसेट लेके आएंगे अगर हमारा माइंडसेट वैसा रहेगा तो हम वैसे डिसिप्लिन बना पाएंगे और वैसा कल्टीवेट करके हम काम कर पाएंगे सो आज हम लोग ये कुछ कुछ चीज में बात करेंगे एंड देन वी विल सी सम प्रैक्टिकल डेमो इज व्हाई डेटा सिक्योरिटी इज सो इम्पॉर्टेंट फॉर चार्टर्ड अकाउंटेंट्स डेटा सिक्योरिटी इतनी जरूरी क्यों है एंड इज इट एन ऑनगोइंग प्रोसेस और जो थ्री पिलर्स है साइबर सिक्योरिटी के इसमें मैं सिर्फ 15 मिनट लूंगा जैसे मैंने कहा मेरा पूरा प्रेजेंटेशन 35-40 मिनट्स का होगा एंड देन 15 मिनट्स आई पुट अप ऑन क्वेश्चन आंसर्स एंड डिस्कशंस व्हाट आर द थ्री पिलर्स ऑफ साइबर सिक्योरिटी समझना बहुत जरूरी है एंड व्हाट आर प्रैक्टिकल टिप्स टू कीप योर क्लाइंट सिक्योर क्योंकि ये सिर्फ अपने आप को ऑर्गेनाइज करना अपने आप को सिक्योर करना सिर्फ इम्पॉर्टेंट नहीं है दिस कैन बिकम अ ह्यूज अपॉर्चुनिटी फॉर यू अगर आप इसमें अपने आप को आगे बढ़ाते हो You work on IS audit, you work on a security audit. So, aap client ka, every client, every single client today is looking for some cyber security expert to
work in their computers, to work in their organization and come up with, best measures, best operating process, or कैसे अपने आप को secure रख सके. Every client is looking for this as a service, and we chartered accountant can perform or deliver these services to our client. And then I'll give you a quick demo of G Suite कि कैसे क्या हो सकता है if we get time, and what are the do's and don't for work from home. क्योंकि क्या होता है कि आज के date में work from home is basically वो बोलते हैं ना कि आज का current scenario बन गया है. It's the new normal. And that is what we need to understand कि आज के दिन में अगर कोई बोलता है organization अपनी policies change कर रहे हैं कि भैया हफ्ते में दो दिन आप work from home करो. We have heard a very interesting tweet from one of the persons saying कि अगर किसी company में work from home policy नहीं है तो we may not join that company. So work from home becomes a new normal. So हमें ये समझना होगा कि उस scenario में हम अपने organization को, अपने client को, अपने data को कैसे secure रखें. तो अगेन एक बहुत अच्छी चीज बताता हूँ, विच इज सेइंग, एक बैंक रोबर विली सिल्टन से पूछा गया कि आप बैंक को क्यों लूटते हो. उसका बहुत सिंपल सा आंसर था, भैया पैसे तो वही है तो मुझे तो वही लूटना पड़ेगा. सो टारगेट पकड़ना बहुत जरूरी है. और ये साइबर हैकर्स और क्रिमिनल्स को पता होता है कि टारगेट आज के डेट में अकाउंटिंग फर्म्स है. क्यों? क्योंकि उनके पास क्लाइंट के सारे सेंसिटिव डेटा है. उनके पास क्लाइंट का डीएससी है, उसके पास क्लाइंट का यूजर नेम पासवर्ड है, उसके पास जो 400 क्लाइंट है, 500 क्लाइंट है, उसका सब कुछ उस सीए के पास है. और वो सीए ड्रॉवर में ऐसे फैला के रखा हुआ है, ऐसे प्लेट में सजा के रखा हुआ, कोई फोल्डर ऑर्गेनाइजिंग कुछ नहीं है. तो अगर वो किसी तरह से भी उसके कंप्यूटर सिस्टम के अंदर घुस गया तो उसको सब कुछ मिल जाएगा. एंड इट इज वेरी इजी टू सर्च. आप किसी भी कंप्यूटर में बैठाओगे. आई रिक्वेस्ट अखिल टू कनेक्ट विद सचिन ढेडिया, साइबर सिक्योरिटी एक्सपर्ट, जो आपको प्रैक्टिकली दिखाएगा कि कैसे किसी के अंदर भी घुस के आप सारे फोल्डर्स और डेटा फाइल्स चेक कर सकते हो. सो ये बहुत सिंपल सा मंत्र है कि भैया हम चोरी कहाँ करेंगे, चोरी वहां करेंगे जहां पैसे मिलेंगे. तो वैसे ही वी आर द मोस्ट सॉफ्ट टारगेट, एंड दैट्स द रीजन व्हाई डेटा सिक्योरिटी बिकम्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फॉर अस. आगे चलते हैं कि भैया हमें इतनी जरूरत क्यों होती है, हमारे एम्प्लॉयज रिटेन्ड नहीं होते हैं. क्योंकि प्रेशर होता है हमारे पास सीजनल बिजनेस होता है. अचानक से 6 महीने हम चाहते हैं कि हमारे एम्प्लॉयज को रात को 12 बजे तक, 1 बजे तक काम करना पड़े, बिकॉज हमारे पास डेडलाइंस रहती है, कंप्लायंस प्रेशर रहता है. सो हमारे एम्प्लॉयज जनरली डिसग्रंटल जिसको बोलते हैं ना, तो वो परेशान रहते हैं. एंड वी डोंट ऑफर हाई पैकेजेस, पॉसिबल नहीं हमारे पास. आज वी आर नॉट लाइक बिग फोर, तो हम उस तरह के रेमुनरेशन, उस तरह की सैलरी दे नहीं पाते, उस तरह के कल्चर नहीं दे पाते, उस तरह का एटमोसफियर नहीं दे पाते. तो यहाँ पर हमारी चैलेंजेस बढ़ती जाती कि अगर एक एम्प्लॉय गुस्सा होके निकल गया तो इट बिकम्स अ बिग डेटा रिस्क फॉर अस. तो ये बहुत जरूरी है हमारे लिए कि हम अपना प्लान, और हम अपना सारा का सारा, इनफैक्ट हमारा पर्सनल सारी इंफॉर्मेशन भी हम शेयर करके रखते हैं. सो ये हम अपनी इजीनेस के लिए करते हैं, बट होता क्या है कि दिस बिकम्स अ बिग नाइटमेयर फॉर अस. तो आज ये बहुत जरूरी है हमें समझना कि हम किस तरह से अपने सारे ऑर्गेनाइजेशन फोल्डर्स डॉक्यूमेंट्स को ऑर्गेनाइज करेंगे और किस तरह से उसको सिक्योर करेंगे. सो ये देखिए, ये जो मैं बार बार ये सिक्योरिटी क्यों इंपॉर्टेंट है उस पर बात कर रहा हूँ कि क्लाइंट हम पे ट्रस्ट करते हैं, लेकिन क्या हम उसके लिए तैयार है, क्या हम उनके डेटा को राइट प्रोटेक्ट कर पा रहे हैं. एंड प्रोटेक्ट करना बहुत ईजी है. आज के डेट में 2-वे ऑथेंटिकेशन है, कई सारे पासवर्ड टूल्स है जिसके थ्रू हम डेटा को पूरी तरह से सिक्योर कर सकते हैं, बट हाउ मेनी ऑफ अस आर डूइंग दैट. सो आज वी आर द मोस्ट वल्नरेबल ड्यू टू लैक ऑफ अवेयरनेस, एंड वी हैव ऑल द इंफॉर्मेशन. जैसे बैंकिंग मैंने कहा, क्लाइंट के इनकम, क्लाइंट के पर्सनल डॉक्यूमेंट्स, उनके KYC, उनके बिजनेस इंफॉर्मेशन, उसके GST डेटा, उसके इनकम टैक्स डेटा, मतलब और क्या बचा है ये सोचिए. तो एक क्लाइंट का सब कुछ, और अगर हम को कोई हैक कर लेता है तो समझ लीजिए उस 500 क्लाइंट, और उस 500 क्लाइंट के पीछे उनके वेंडर, उनके क्रेडिटर्स, उनके डेटर्स, ये सारे कॉम्प्रोमाइज्ड हो जाते हैं. तो ये डेटा सिक्योरिटी बिकम्स अ वेरी इंपॉर्टेंट थिंग. एंड साइबर स्वच्छता एक ऐसा ड्राइव है जिसमें आप अपने पूरे ऑर्गेनाइजेशन को और अपने क्लाइंट को सिक्योर कर सकते हैं. तो ये जैसे मैंने कहा था नंबर रिपोर्टेड, ये जस्ट कुछ स्टैटिस्टिक्स है कहाँ कहाँ पर ब्रेच हुआ था
क्या क्या बिजनेसेस है बीच हुआ था, कितने जो 20 से कम है वो ज्यादा वल्नरेबल है. ये बहुत इंपॉर्टेंट स्टैटिस्टिक निकला है कि एनी ऑर्गेनाइजेशन विद लेस देन 20 एम्प्लॉइज आर मोर वल्नरेबल टू स्कैनर्स एंड अकाउंट फॉर 60% ऑफ रिपोर्टेड लॉस. ये बात को ध्यान से समझिए. एंड वी ऑल फॉल इनटू दिस कैटेगरी. सो हमारा टारगेट, हमें टारगेट करना सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, सबसे ईजी है और सबसे ज्यादा अटैक्स हमारे साथ हो रहे हैं. सो यस, लेट्स अंडरस्टैंड. अब एक बहुत इंपॉर्टेंट माइंडसेट क्या बोलता है, ठीक है संजीव आप मुझे एक चीज बताओ मुझे करना है, मैं कल उसको इंस्टॉल कर देता हूं एंड आई एम डन विद इट. नहीं, डेटा सिक्योरिटी इज एन ऑनगोइंग प्रोसेस और ये प्रोसेस सिर्फ एक सॉफ्टवेयर लगाने से नहीं होता है कि हमने एक सॉफ्टवेयर लगा दिया या हमने इसको क्लाउड में शिफ्ट कर दिया तो हमारा काम हो गया. इट इज द बेसिक प्रोसेस ऑफ पीपल, प्रोसेस एंड टेक्नोलॉजी. और एक छोटी छोटी चीज को समझते हैं, व्हेन वी टॉक अबाउट पीपल होता क्या है कि हमारी अवेयरनेस की कमी है. जो अखिल ने स्टार्ट में बोला था कि अवेयरनेस की कमी है, हमें पता ही नहीं कि व्हाट इज द राइट वे. अब ये राइट वे क्या है ये हमें सीखने की जरूरत नहीं, हम चाहते ही नहीं है क्योंकि हमारे पास डिसिप्लिन नहीं है. आज अगर आप YouTube.com में जाओ, Udemy में जाओ और आप अगर 10 इंपॉर्टेंट टूल्स देखते हो, बेसिक टूल्स, तो आपको पता चल जाएगा, जो आज सरिता भी डेमो करके दिखाएगी, कि कैसे हम अपने कंप्यूटर को क्लीन कर सकते हैं, कैसे हम एक एनवायरनमेंट को सिक्योर कर सकते हैं, कैसे छोटी छोटी चीजें को अगर हम डिसिप्लिन वाइज फॉलो करें. अच्छा, हमें मजा क्या आता है कि हमारे हमारे फाइल का नाम भी हमारे नाम से जुड़ा होता है. जितनी सेंसिटिव फाइल है, I would love to say it is the name of book one या संजीव, हम एक उसको proper client name with proper years और proper folder में रखना भी जरूरी नहीं समझते हैं. अच्छा, एक important question जो chairman ने किया था कि हमारी एक ही file के कई तरह के versions होते हैं, अगर आप इसको G Suite में करते हो या आप इसको online लेके जाते हो तो आप जैसे Google Docs हुआ, जैसे Microsoft Online 365 अगर आप use करते हो तो आपको हर वर्जन का अलग अलग आप खोल के देख सकते हो, आप उसमें से कोई पर्टिकुलर वर्जन से मैप करवा सकते हो. सो ये सारे पॉसिबिलिटी आपको क्लाउड टूल से मिल जाएंगे इफ यू आर यूजिंग जी सूट और इफ यू आर यूजिंग माइक्रोसॉफ्ट. तो ये जो पीपल है ना, इसको पहले समझना होगा. ये सबसे बड़ी कमजोर कड़ी है. पीपल इज द वीकेस्ट लिंक इन दिस एंटायर सिस्टम. कि आज हम एक प्रॉपर ऑथराइजेशन प्रोसेस क्रिएट किए कि नहीं, कि भैया फर्स्ट लॉग इन कौन कर रहा है, किसको क्या एक्सेस राइट मिल रहा है, किसको किसको एडिटेबल राइट्स मिल रहा है, किसको व्यू राइट्स मिल रहा है. इस तरह के कॉन्फ़िगरेशन आप क्लाउड टूल्स में कर सकते हो, आप अपने फोल्डर्स में कर सकते हो कि भैया ये फलाना फाइल को सिर्फ मैं एडिट कर सकता हूँ, मेरे ये दो यूजर एडिट कर सकते हैं, ये यूजर सिर्फ देख सकता है. तो आप ऑथराइजेशन में काम करोगे, फिजिकल सिक्योरिटी में काम करोगे, एमरजेंसी ड्रिल करोगे या अचानक से एक सिस्टम को एक दिन लॉक कर दिए तो हम कैसे उसको पकड़ेंगे. तो ये छोटी छोटी चीजें हैं जो पीपल को स्ट्रॉन्ग बनाएगा, आपकी टीम को स्ट्रॉन्ग बनाएगा. द सेकंड कम इज द प्रोसेस. द फर्स्ट एंड आई विल से 50% ऑफ द प्रॉब्लम इज पीपल, 30% प्रॉब्लम इज प्रोसेस. अब प्रोसेस में क्या होता है कि हमने क्या स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसेस बनाया, हमारी पॉलिसीज एंड प्रोसीजर्स कैसे हैं, हम क्या करना चाहिए, व्हाट इज अ यस फॉर मी एंड व्हाट इज अ नो फॉर मी, हमारे थर्ड पार्टी कॉन्ट्रैक्ट्स कैसे हैं, हमारी ऑडिट सिस्टम ऑडिट कैसी हो रही है, हमारे कितने लाइसेंस्ड सॉफ्टवेयर है, कितने हमारे पेड सॉफ्टवेयर है, हम उसको प्रॉपरली उसको रिफ्रेश कर रहे कि नहीं, उसको रेगुलरली हम नया वर्जन उसका डाउनलोड कर रहे कि नहीं. ये छोटी छोटी चीजें हैं जो प्रोसेस में स्ट्रांग बनाएगी आपको कि भैया हम अपने इंटरनल प्रोसेस को, वर्किंग प्रोसेस को कैसे स्ट्रांग बनाए. कुछ फोल्डर्स हम यहाँ रख के रखे हुए, कुछ हम वहां रख के रखे हुए, कुछ हमने शेयर किया जिसको हमको शेयर नहीं करना चाहिए था, हम जब रिप्लाई ऑल दबा रहे हैं तो कुछ लोग को हमने ऐसे फॉरवर्ड कर दिया जिसकी जरूरत नहीं थी. तो ये प्रोसेस को आप लोग को और बेटर करना पड़ेगा. एंड द लास्ट थिंग विच इज 20% ओनली इज टेक्नोलॉजी. यहाँ पर आपका रोल बहुत, अगर आपकी सेंसिटिव ऑर्गेनाइजेशन है तब आपको यहाँ पर रोल आउट करना पड़ेगा कि भैया हमारे कॉन्फिग्रेशन प्रॉपर है कि नहीं, हमारे डिजाइन ऑफ सिस्टम प्रॉपर है कि नहीं. मैंने ऐसे सिस्टम डिजाइन, इसका मतलब होता है कि हमारे पूरे ऑर्गेनाइजेशन में कितने सॉफ्टवेयर है, कितने क्लाउड में है, कितने डेस्कटॉप पे बेस्ड है, कौन चीज को हम क्या क्या चीज यूज कर रहे हैं और कैसे यूज कर रहे हैं, उसका पूरा डॉक्यूमेंटेशन बनाना
उसका पूरा एक मैपिंग करना कि भैया कौन किसको यूज कर रहा है और कैसे यूज कर रहे हैं. सो ये कंप्लीट यू नो सिनेरियो ऑफ पीपल प्रोसेस एंड टेक्नोलॉजी है जो अपने को कंटिन्यूस बेसिस में करते रहना पड़ेगा टू एनहेंस द सिक्योरिटी सिस्टम ऑफ आवर ऑर्गेनाइजेशन. अब जैसे इसमें और एक पार्ट में बताना चाह रहा हूं कि असेस एनालाइज मिटिगेट मॉनिटर एंड मैनेज. तो जैसे हमको पहले देखना कि हमारा डेटा फ्लो क्या है, जो एक डीएफडी बनता है ना, डेटा हमारा कहाँ कहाँ से आता है, हमारे डेटा क्लाइंट से आ रहे हैं, किस फॉर्मेट में आ रहे हैं, कैसे वो प्रोसेस हो रहा है, कहाँ सेव हो रहा है, कितना इंफॉर्मेशन हम रख रहे हैं, कितना हम वापस कर रहे हैं. तो ये असेसमेंट ऑफ रिस्क जिसको बोलते हैं ना, कि डेटा हमारा कहाँ कहाँ से है, उसको असेस करना, उसका वल्नरेबिलिटी कि भैया वो कितना वल्नरेबल है, कितना एक्सपोज है, वो कहाँ कहाँ एक्सपोज है और कहाँ कहाँ उसका चोरी हो सकता है या स्टीलिंग हो सकता है, उस चीज को पहले असेस करना, फिर उसको एनालाइज करना कि भैया ये एक सिंपल रिस्क है कि हाई रिस्क है कि मॉडरेट रिस्क है, किस लेवल की रिस्क है, उसको एनालाइज करना कि अगर वो लो रिस्क में है और वो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है तो पहले हम उस चीज को यू नो प्रोटेक्ट करें जो हाई रिस्क पे है. सो वी कैन क्लासिफाई टू ए बी सी एंड डी कि भैया ए इज योर हाईएस्ट रिस्क एंड डी इज द लोएस्ट रिस्क एंड देन वी प्लान इट आउट कि भैया अब इस रिस्क को हम कैसे मिटिगेट करेंगे, क्या हमको करना होगा जिससे कि हम ये रिस्क को मिनिमाइज कर सके. 100% तो आप सॉल्व कभी नहीं कर पाएंगे, बट अगर आपने 90% भी सॉल्व कर दिया तो एटलीस्ट आप क्यू में थोड़े पीछे हो गए. फिर जब तक आप क्यू के और सामने आओगे, आप और अपने आप को स्ट्रांग बनाओगे, आप वापस क्यू के पीछे चले आओगे. इट्स अ रेस, ये कंटिन्यूस रेस है, कंटिन्यूस जर्नी है कि हम अपने आप को उस लीक में पीछे रखें. हम अपने ग्रुप के लोग से थोड़ा सा 5% एक्स्ट्रा समझदार बने तो अगर अटैक होगा तो उनको पहले होगा, हमको उसके बाद होगा. तो मेरे को अगर 3 महीने बाद होने वाला है, 3 महीने में अपने आप को और बेटर कर लूंगा, फिर मैं वापस 3 महीने पीछे चले जाऊंगा. तो ये कंटिन्यूस असेसमेंट एनालाइजिंग मिटिगेट मॉनिटर, मिटिगेट करने के बाद अब रेगुलर उसका रिपोर्टिंग लेना कि भैया क्या क्या हुआ. आई जस्ट गिव यू एन एग्जाम्पल, हमारी एक वेबसाइट चलते जिसमें हमने एक वेंडर को हायर किया है, उसने हमें रिपोर्ट दी कि हमारे पास कंटिन्यूस 15 डेज से मैक्सिको से अटैक हो रहे हैं और हमारा सिस्टम इतना स्ट्रांग है कि वो अटैक को रोक रहा है. तो ये भी रिपोर्ट हमें मिल जाते हैं कि हमें कौन अटैक कर रहा है और उस अटैक को हम लोग आराम से डिफेंड कर पा रहे हैं. लेकिन हमें उसमें खुश नहीं होना है, हम उसमें और एडिशनल सिक्योरिटीज ऐड करते जाते हैं, SSL लेवल ऐड करते हैं, सिक्योरिटी लेवल ऐड करते हैं, ताकि हम अपने आप को और स्ट्रांग बना सके. तो ये आपने कहीं ना कहीं डिसा में पढ़ा होगा, कॉन्फिडेंशियलिटी, इंटीग्रिटी एंड अवेलेबिलिटी, ये 3 पिलर है अपने साइबर सिक्योरिटी के. ये मैं आज क्यों आपको ये सब चीज बेसिक ब्रॉड लेवल की कॉन्सेप्ट अगर माइंड में क्लियर रहेगा ना, तो हम लोग अपनी ऑर्गेनाइजेशन की पॉलिसी सिस्टम्स आराम से बना सकेंगे. जैसे सबसे पहले आते हैं कॉन्फिडेंशियलिटी. कॉन्फिडेंशियल में जैसे अनऑथराइज कॉपिंग ऑफ डेटा, डेटा लीकेज, कॉन्फिडेंस, हम इसको कैसे डेटा को कॉन्फिडेंशियल रख सकते हैं कि भैया ये हर एक आदमी के लिए अवेलेबल नहीं हो, इसको हम कैसे कर सकते हैं, पहले हमको ये देखना होगा. इंटीग्रिटी, इंटीग्रिटी मतलब इसकी छेड़छाड़ कोई नहीं करे कि भैया घुस के किसी ने मॉडिफाई कर दिया, किसी ने एडिट कर दिया, किसी ने इसके साथ छेड़छाड़ की, उसको हम कैसे कंट्रोल करें. और अवेलेबिलिटी, ये बहुत जरूरी है. एंड ये कॉन्फिडेंशियल और अवेलेबिलिटी के बीच में थोड़ा सा टकराव चलता है. अवेलेबिलिटी इज कि हम उसको प्रोटेक्टेड रखते हुए हमें जिसको जरूरत है उसको हम कितने जल्दी उसको अवेलेबल करवा सके. जैसे आज ये डीडॉस अटैक है, डिनाइल ऑफ सर्विस, कि भैया आज हमारे पास कई तरह के डेटा लॉस और ये हो सकते हैं, तो हम किस तरह से डिजास्टर रिकवरी प्लान, बैकअप प्लान अपना बनाएं कि भैया अगर मान लीजिए मेरा फ्रंट डेटा लॉस हो जाता है तो हम तुरंत पैरेलली एक साइमल्टेनियस सिस्टम खड़ा कर सकते हैं कि नहीं, कि भैया अगर मेरा सर्वर डाउन हुआ तो मेरा मिरर सर्वर ऑटोमेटिकली लाइव हो जाएगा, सो दैट मेरा ऑर्गेनाइजेशन कहीं भी रुके नहीं. सो उस तरह की अगर हम सिनेरियो क्रिएट करते हैं कि इट इज माय डेटा इज ऑलवेज कॉन्फिडेंशियल, इट इज इंटीग्रेटेड एंड इट इज अवेलेबल, सो आई थिंक वी आर गोइंग इन अ परफेक्ट वे ऑफ डूइंग साइबर सिक्योरिटी फॉर आवर ऑर्गेनाइजेशन. अब जो एक इम्पॉर्टेंट चीज है कि हम अपने आप को और क्लाइंट को कैसे सिक्योर करें, सो ये आपको समझना होगा. ये लास्ट स्लाइड है इसमें कि अपने को प्रॉपर प्रोटोकॉल, जो एक्सेस प्रोटोकॉल्स है, उसको फॉलो करना होगा. हमारे साथ प्रॉब्लम क्या होता है कि हम लोग मैक्सिमम सारे इम्प्लॉयज को एडिटर राइट्स देते हैं, एडमिन राइट्स दे देते हैं,
क्योंकि हमें उतना झंझट ही नहीं करना यार, फिर इसको अलग से एक लेवल क्रिएट करेंगे, फिर वो बार बार बोलेगा भैया इसको आप अप्रूव कीजिए, इसको आप ये कीजिए, तो हम उसको बोलते यार तेरे को ही सारा एडिटर। मैं कितने ऑर्गेनाइजेशन को जानता हूँ सीए फर्म को, जहां पर उसके जो प्योन है या उसके रिसेप्शन में जो लोग काम करते हैं वो सारा पेमेंट्स करते हैं वेंडर्स का, वो सारा पेमेंट्स अप्रूव करते हैं, दुनिया के सारे सेंसिटिव वर्क उनको दिया हुआ है। क्यों दिया हुआ है? क्योंकि वो 10 साल से उस कंपनी में काम कर रहे हैं, 20 साल से काम कर रहे हैं, तो उनके पर वो एक रिलेशनशिप बन जाता है। बट वो कंट्रोल के लिए बहुत ही गलत चीज है। बैकअप, इनक्रिप्टेड बैकअप कितने लोग हो गए? मैं अगर ये क्वेश्चन अभी आप लोग से करूंगा, आई डोंट थिंक सो 10% ऑफ पीपल डू फॉलो अ कंटिन्यूस बैकअप पॉलिसी कि भैया हर डेली बेसिस में या वीकली बेसिस में हमारा इंक्रीमेंटल बैकअप या हमारा फुल बैकअप हो रहा है डेटा का, ये नहीं कर रहे। सिक्योरिटी प्रोटोकॉल्स SSL, अगर हमारे पास वेबसाइट है तो कितने लोग SSL सर्टिफिकेट उसमें लगा के रखे हुए। ट्रेनिंग फॉरगेट अबाउट, आज हम लोग इनकम टैक्स GST की ट्रेनिंग तो दूर की बात है, वो भी नहीं देते हैं, लेकिन जरूरी है आज के डेट में कि हमें अपनी ऑर्गेनाइजेशन का सिक्योरिटी के ऊपर, डेटा सिक्योरिटी, साइबर सिक्योरिटी, हाउ टू सेफगार्ड योर कंप्यूटर, जो आज अभी सहिता दिखाने वाली है, उसकी ट्रेनिंग हम अपने ऑर्गेनाइजेशन में सबको कैसे दें। कंटिंजेंसी प्लान, जो मैंने कहा था कि कल अचानक से आग लग गई, कल अचानक से पानी आ गया ऑफिस में, कल अचानक से कोई भी नेचुरल डिजास्टर हुआ, तो हम अपने आप को और अपनी ऑर्गेनाइजेशन को और अपने डेटा को कैसे बचाएंगे, ये हमें ध्यान देना बहुत जरूरी है। एंड लास्ट थिंग व्हिच आई सेड, अडॉप्ट द क्लाउड। ये अडॉप्ट द क्लाउड सबसे पावरफुल चीज है कि ये सब कुछ, इतनी सारी चीज अगर पॉसिबल है तो आप कीजिए, नहीं तो आप 100% क्लाउड में शिफ्ट हो जाइए, जो आपका डेटा को भी सिक्योर करेगा, डेटा को आपका अवेलेबिलिटी रखेगा, कॉन्फिडेंशियलिटी रखेगा, इंटीग्रेटेड रखेगा, और आपको कोई चिंता नहीं है फिजिकल इश्यूज की कि कल बाढ़ आ जाए, पानी आ जाए, लॉकडाउन हो जाए, कुछ भी हो जाए, हम क्लाउड में बैठे हुए। सो ये अगर आपको अपने कंप्लीट ऑफिस को क्लाउड में लेके जाना पड़ेगा, और फिर उसमें आपको एक्सेस कंट्रोल्स क्रिएट करने पड़ेंगे कि भैया सबको आप एडमिन राइट्स नहीं देके, आप डिफरेंट डिफरेंट लेवल्स में डिफरेंट डिफरेंट लोग को अलग अलग रिस्पॉन्सिबिलिटी देते हो, तो आपके लिए एक बहुत अच्छी चीज होती है। सो ये मेरा फर्स्ट पार्ट ऑफ प्रेजेंटेशन कंप्लीट हुआ है, जस्ट वन सेकेंड, एंड मैं सेकेंड पार्ट में चलता हूँ, जस्ट वन मिनट। Sir, your screen is not visible. If you are sharing something, I think you need to share. I'm not sharing anything like that. मैं बस शेयर करने वाला हूँ, और मैं 10 मिनट की दो तीन छोटी चीज दिखा के देन आई विल रिक्वेस्ट सरिता टू शो अस द डेमो ऑफ दिस। एट एनी पॉइंट ऑफ टाइम इफ एनीवन हैज एनी क्वेश्चन दे कैन ऑलवेज आस्क मी। तो ये जो मैं आपको दिखा रहा था, इसलिए मैं आपको दो तीन चार स्लाइड जो इम्पोर्टेंट है वो मैं आपको दिखाना चाहूँ। जैसे मैंने कहा था कि आज के डेट में ये सोच बदलनी होगी, ये जो हम कर रहे हैं ना कि आज हमें बहुत सारी चीज भूल के नई चीज में जानी पड़ेगी, एंड ये एक कंटिन्यूस फाइट है सिक्योरिटी के साथ कि भैया हम कितने ज्यादा अपने आप को डिसिप्लिन कर पा रहे हैं और कितने ज्यादा अडेप्टेबल हो पा रहे इस बदलाव के साथ। हमें लगता है यार क्यों मुझे अटैक किया जा रहा है, मैंने उसका क्या बिगाड़ा है, मैंने उसके साथ क्या गलत किया है, लेकिन वो उसके लिए फन है, वो उसके लिए एक इंटरेस्ट है। तो आपको ये समझना है कि हम अपने आप को कैसे प्रोटेक्ट करें इस चीज के साथ। मैं एक इम्पॉर्टेंट चीज यहाँ पर लास्ट चीज दिखाऊंगा, उसके बाद वी विल गो बैक टू द सीन कि दुनिया कितनी स्पीड में बदल रही है। टुडे वी आर टॉकिंग अबाउट आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, ब्लॉकचेन, IoT, और ये सारे एक इम्पॉर्टेंट कैरियर अपने बनते जा रहे हैं। सब सिक्योरिटी से रिलेटेड है कि आज अगर हम अपने आप को AI के हिसाब से तैयार करें। Now, can I get one simple example on AI which we are using social media? Anyone who wants to say that? कि आज social media में हमारा एक कोई ऐसा चीज बता सकते हैं social media में जो एक example of AI है? Anyone? जैसे आप Amazon में अगर जाते हो तो you will see Facebook recommendation, you will see lot of other recommendation on Amazon. That is a perfect example of AI. ब्लॉकचेन अगेन एक सिक्योरिटी टूल निकल के आ रहा है जिसमें आप ट्रिपल एंट्री सिस्टम ऑफ अकाउंटिंग कर पाएंगे। IoT इंटरनेट ऑफ थिंग्स के थ्रू जैसे Alexa Siri में काम होता है। और ये जो प्रोटेक्शन जिसका आज मेन मुद्दा है, जो आज अपना डिस्कशन का मेन मुद्दा है कि हम अपने आप को कैसे सिक्योर करें,
how we can do the security and small small discipline we follow to do that. उसके बाद हमें अपने आप को repeatedly perform करना पड़ेगा, which is RPA, robotic process automation, और जो cloud की हम बात कर रहे हैं, availability anytime, and last but not the least, data analytics. तो ये पूरा का पूरा एक wagon wheel है जो बताता है कि आज के डेट में चार्टर्ड अकाउंटेंट को अपने आप को कंप्लीट ट्रांसफॉर्म करना पड़ेगा, ये सारे नए अपॉर्चुनिटीज में फोकस करना पड़ेगा, तब वो अपने आप को डिजिटल बना पाएंगे, क्लाउड बेस्ड बना पाएंगे, एंड दे विल बी हेल्पिंग वर्क फॉर क्लाइंट्स अक्रॉस द वर्ल्ड, नॉट जस्ट इन जयपुर, दे कैन वर्क फॉर एनी कंपनी और क्लाइंट इन इंडिया एज वेल एज आउटसाइड इंडिया. सो ये चीज को अपने को ध्यान देना बहुत जरूरी है. With that, I think I'll just show you few cloud tools if I have, and then I will request Sarita to take up the session, which I will talk upon. ये देखिए कुछ cloud tools है जो आपके लिए बहुत जरूरी है. G Suite आपके लिए बहुत जरूरी है. ये जो आप G Suite को मैं दिखा रहा हूँ, ये एक perfect example. अगर आप मुझे एक simple question पूछे कि संजीव मुझे एक चीज बताइए जिससे कि मैं अपने आप को paperless कर सकूँ, जिससे कि मैं अपनी पूरे टीम को मैनेज कर सकूं, जिससे कि मैं ऑटोमेट कर सकूं, जिससे कि मैं सिक्योर्ड हो सकूं, जिससे कि मैं ऑनलाइन चार लोगों के साथ काम कर सकूं, जिससे कि मैं अपने अपॉइंटमेंट कैलेंडर सब चीज को प्रॉपरली बुक कर सकूं, जिससे कि मैं अपने ईमेल्स को पूरा ऑर्गेनाइज कर सकूं, ये सारे जितने भी आप फंक्शंस ऑर्गेनाइजेशन में करते हो वो आपको अकेला एक सिंगल सॉफ्टवेयर जी सूट करके दे सकता है. अगर आप इस जी सूट में अपने आप को पूरा रिसर्च करते हो, इफ आई गेट एन अपॉर्चुनिटी आई कैन स्पेंड 3 hours शोइंग यू ऑल द प्रैक्टिकल एप्लीकेशंस ऑफ जी सूट, कि एक एक टूल्स कितना बड़ा रोल प्ले करता है और कैसे हम ये 4-5 टूल्स को इंटीग्रेट करके हम एक ऑटोमेटेड सॉल्यूशंस बना सकते हैं, ये आप जरूर देख सकते हैं, ये कर सकते हैं. विद दैट आई एंड अप माई प्रेजेंटेशन हियर एंड आई रिक्वेस्ट सरिता टू प्लीज शेयर योर स्क्रीन. लेट मी मेक सरिता द को होस्ट ऑफ दिस सेशन. सरिता यू आर देयर? Akhil, can you make Sarita the co-host of this so that she can share the screen? Yes, sir. Done. Okay, great. Hello. Yeah, I'm here. Yes, Sarita. So basically, Sarita is going to show us and I'll be working with her. Ye hamara ek presentation tha, agar aap dekh pa rahe honge. So usme we are talking about, all these drive cleanup, and ye jo swachhta ki jo baat ho rahi hai na, ye swachhta ke upar हम लोग कुछ चीज का प्रैक्टिकल डेमो करेंगे. यस सरिता. यस, सो लेट मी शेयर माय स्क्रीन. सर, इफ यू कुड शेयर दिस पीडीएफ फाइल आल्सो. यस, आई विल डू दैट अखिल. वंस आई डू दिस प्रेजेंटेशन आई विल डू दैट. थैंक यू. So first thing which I'll start with is, if you see this desktop, it is full with important information and lots of files and folders. So first thing which we need to ensure is we don't keep anything in desktop, because desktop is the part of C drive. And whenever we whenever our hard disk crashes or we face any kind of problem, the first thing which we lose is our desktop data. ये बहुत इम्पोर्टेंट है कि जो हमारी अलमारी है ना, जो हमारा ये समझ लिया हमारी डेस्क है, तो हम लोग क्या करते हैं, अपने सारे फाइल्स एंड फोल्डर्स डेस्कटॉप में रख देते हैं. अब ये डेस्कटॉप में रख देते हैं या सी ड्राइव में रख देते हैं? अच्छा, डेस्कटॉप भी सी ड्राइव का एक फोल्डर है. तो होता क्या है कि हम मैक्सिमम कंजम्पशन ऑफ उसमें ही सारे प्रोग्राम फाइल्स होते हैं, तो हम अपने कंप्यूटर्स को स्लो डाउन कर देते हैं. हम भले उसमें कई GB स्पेस लेते हैं, कई टेराबाइट स्पेस लेते हैं, सी डी ई का पार्टीशन करते हैं, बट पता चलता है कि डी और ई में तो कुछ रखा हुआ ही नहीं है. सारा का सारा लोड हम सी में रखे हुए हैं और उसको अनऑर्गेनाइज करके रखे हुए हैं. तो आई थिंक इट इज वेरी, और ये जो सहिता ने बहुत अच्छी बात बोली है कि जब भी अटैक होता है तो वो सी ड्राइव को सबसे पहले फॉर्मेट करता है. तो क्या होता है कि हम सारा का सारा डेटा हमारा चला गया. ये सहिता, सो जैसे अपने डेस्कटॉप का बात किए, वैसे वी हैव टू मोर थिंग्स विच वी नीड टू इंश्योर दैट वी आर नॉट कीपिंग एनी डेटा ओवर देयर. वन इज डाउनलोड्स. अब बहुत सारा अपना सबका सेट किया हुआ रहता है कि अपने कुछ भी सेव करते हैं अपने ईमेल से या कहीं डाउनलोड करते हैं गूगल से, तो सारी चीज जाके डाउनलोड्स में सेव होते हैं.
अपने अपना हैबिट होता है कि डाउनलोड से खोला काम किया एंड देन वी डोंट सेव इट एट द करेक्ट प्लेस. सो डाउनलोड इज ऑल्सो पार्ट ऑफ सी ड्राइव. सो इट इज इक्वली लाइक रिस्की कीपिंग डेटा इन डाउनलोड एज मच एज इट इज इन द डेस्कटॉप. सेम गोज फॉर डॉक्यूमेंट्स. डॉक्यूमेंट्स में भी एकदम सेम चीज होता है बिकॉज ये भी सब सी ड्राइव से क्रिएट होता है. इसमें कुछ अलग इनका अपना प्लेस नहीं है. ये सारे सी ड्राइव से ही इसमें डेटा सब सी ड्राइव में जा रहा है. सो डेस्कटॉप डाउनलोड्स एंड डॉक्यूमेंट्स दे ऑल आर पार्ट ऑफ सी ड्राइव. तो इन तीनों में अपने को देखना है. मैक्सिमम डॉक्यूमेंट्स अपने यही तीनों जगह सेव रहते हैं. दैट वी ऑलवेज ऑन डेली बेसिस बाय एंड ऑफ द डे यहाँ से फोल्डर उठा के यहाँ से फाइल्स उठा के अपने करेक्ट लोकेशन पे रख दें. Now, next thing is when we are using Windows 10, Windows 10 के संग कुछ अपने को added advantage मिलता है. अगर अपने यहाँ पर ये नीचे में जो search का option रहता है इसमें जाके अपने अपना settings में जाएं. Settings में एक option है system. That is all about the system, कि system में कितना storage है, क्या display है, क्या sound है, ये सारे चीज यहाँ पर रहते हैं. अगर आप लेफ्ट हैंड साइड का ऑप्शंस देखते हो सो यू हैव एन ऑप्शन कॉल्ड स्टोरेज. अपने स्टोरेज में क्लिक करते हैं देन ऑन द टॉप वी हैव एन ऑप्शन कॉल्ड स्टोरेज सेंस. ये स्टोरेज सेंस क्या करता है, ये ऑटोमेटिकली आपके कंप्यूटर का प्लेस को खाली करता है, आपके अनवांटेड फाइल्स को रिमूव करते हैं. व्हेन वी आर यूजिंग अ कंप्यूटर ऑन डेली बेसिस देयर आर लॉट्स ऑफ टेंपरेरी फाइल्स व्हिच गेट्स क्रिएटेड, देयर आर लॉट्स ऑफ डेटा व्हिच वी डिलीट ऑन डेली बेसिस एंड इट गोज एंड सिट्स इन रिसाइकल बिन. नाउ अगेन रिसाइकल बिन इज ऑल्सो पार्ट ऑफ सी ड्राइव. तो अगर अपना कुछ भी डिलीट कर रहे हैं जब तक अपने उसको शिफ्ट डेल नहीं मार रहे हैं, आप खाली डिलीट करते हैं तो वो सारे जाके रिसाइकल बिन में रहते हैं और रिसाइकल बिन अपना जगह लेता है कंप्यूटर का, क्योंकि वो भी सी ड्राइव का पार्ट है और जब तक अपने उसको पूरा खाली नहीं करते इट सिट्स ओवर देयर. तो ये स्टोरेज सेंस क्या करता है, ये ऑटोमेटिकली फ्रॉम टाइम टू टाइम इन सब चीजों को खाली कर देता है. सो इफ दिस फीचर इज नॉट ऑन इफ वी आर यूजिंग विंडोज 10 तब अपने को ये फीचर ऑन करना होता है. एंड व्हेन यू आर स्विचिंग इट ऑन इट गिव्स यू वेरियस ऑप्शंस कि आप कितने दिन में टेम्पररी फाइल्स को डिलीट करना चाहते हो, कितने दिन में रिसाइकल बिन को डिलीट करना चाहते हो एंड हाउ फ्रीक्वेंटली यू वांट अस टू फ्री द स्पेस ऑफ योर कंप्यूटर. वैसे करके वो पूरा मैनेज करता है. एंड इफ वी वांट टू नो हाउ आर सी ड्राइव इज बीइंग यूज्ड, अगर सी ड्राइव का जगह बहुत ज्यादा ऑक्यूपाइड है तो अपना कंप्यूटर बहुत स्लो चलेगा बिकॉज सी ड्राइव में ही अपना विंडोज इंस्टॉल रहता है, ऑफिस इंस्टॉल रहता है और सारे सॉफ्टवेयर जनरली इंस्टॉल होते हैं अनलेस वी आर केयरफुल इनफ that we install the softwares into D drive and E drive, जो भी हम लोग बाद में install करें. तो यहाँ पर आपके पास पूरा एक place आपको पता चल रहा है कि कौन सा चीज आपका कितना space ले रहा है. So it gives you, it helps you to manage stuffs that apps and features whatever I have installed is taking 23 GB. मेरा email that means मेरा outlook जो यहाँ configured है it itself is taking 11.9 GB. मतलब मेरे पास उसमें कितने सारे files हैं, कितने सारे emails हैं जिसमें बहुत बड़े बड़े attachment हैं. मेरा डॉक्यूमेंट वाला प्लेस ले रहा है 7.75 GB. दैट मीन्स माई कंप्यूटर इज नॉट सो ऑर्गेनाइज. इफ आई वॉन्ट आई कैन यूटिलाइज दिस स्पेस इन अ वेरी वेरी क्लीन वे. द मोस्ट इंटरेस्टिंग पार्ट इज टेम्पररी फाइल्स. देखिए ये अननेसेसरी, ये फाइल्स की कोई जरूरत नहीं है एंड 755 मेगा स्पेस ये लेके रखी हुई. यस, तो ये तो हो गया विंडोज 10 में. विंडोज 10 में एक एड ऑन एडवांटेज है कि आपके पास ये स्टोरेज सेंस है जिसको आप ऑन कर दिए तो ये खुद से मैनेज करता है. In case we don't have Windows 10, then how can we do these things? So if I come over here, let's see one by one. अपने को पहले temporary files delete करनी है. So what we should come into an habit is everyday basis में अपने चाहे तो temporary files delete कर सकते हैं. When we switch on our computer, it doesn't take even 1 minute to do this process, and we find our computer running very well the whole day. सो अपने इस सर्च विंडो में आए एंड व्हाट आई एम टाइपिंग इज परसेंटेज का साइन देन टेम्पररी का खाली TEMP. सो आई एम यूजिंग टेम्प अब्रीविएशन फॉर टेम्पररी एंड देन अगेन आई पुट परसेंटेज साइन. जैसे हम ये करते हैं परसेंटेज टेम्प परसेंटेज इट टेक्स मी टू द टेम्पररी फाइल्स फोल्डर. ये इतने सारे फाइल्स है जो टेम्पररी फाइल्स अपने आप बन जाते हैं विद each instance of any app, any file, any software opened by us. इसको अपने चाह के भी रोक नहीं सकते ये सारे temporary files create होने से because otherwise those softwares and apps won't work. But we always have an option to come and delete these.
अब क्योंकि ये दिन का बीच है सो देयर आर मेनी सॉफ्टवेयर्स व्हिच इज स्टिल रनिंग द एप्स व्हिच आर स्टिल रनिंग एट द बैकग्राउंड आई एम यूजिंग दोस तो जब मैं इसको डिलीट करूंगी तो कुछ टेम्पल्स ये बोलेगा भी कि आई कैन नॉट डिलीट दिस बिकॉज उससे रिलेटेड मेरा काम चल रहा है सो इट इज ऑलवेज बेटर टू डिलीट द टेम्पररी फाइल्स एट द स्टार्ट ऑफ द डे बिकॉज दैट वेज आपके मैक्सिमम फाइल्स आप डिलीट कर पाओगे क्योंकि वो यूज नहीं हो रहा है अदरवाइज ये वाला दिक्कत थोड़ा आएगा सो वंस यू डिलीट दिस यू विल फाइंड योर कंप्यूटर रनिंग लिटिल फास्टर इंस्टेंटली तो ये एक चीज है अब सेकेंड चीज चलते हैं अपने अपने डेस्कटॉप में ये एक आइकन रहता है दिस पीसी जो ये कंप्यूटर के लिए होता है जहां से अपने कोई भी ड्राइव में या नेटवर्क प्लेसेस में भी जा सकते हैं सो लेट मी क्लिक ऑन दिस व्हेन आई क्लिक ओवर हियर आई फाइंड ऑल द डिफरेंट ड्राइव्स टू विच माई हार्ड डिस्क इज डिवाइडेड इन टू सी ड्राइव डी ड्राइव और ये तो मेरा ऑनलाइन फाइल्स एंड फोल्डर्स है तो जितने भी मेरे कंप्यूटर में पार्टीशन है मेरे हार्ड डिस्क के वो सारे यहाँ दिखते हैं सो वॉट वी कैन डू इज सो सपोज आई वॉन्ट टू फर्स्ट क्लीन दी सी ड्राइव बिकॉज दैट इज मोस्ट यूज आई राइट क्लिक ऑन सी ड्राइव एंड आई हैव एन ऑप्शन कॉल्ड प्रॉपर्टीज आई गो टू प्रॉपर्टीज आई सी वन मैसेज इन चैट आई टेक इट सर विल टेक इट फॉरवर्ड और इधर मी विल टेक इट फॉरवर्ड लिटिल लेटर पहले थोड़ा सा ये प्रैक्टिकल डेमो कर लेते हैं तो सी ड्राइव में अपने राइट क्लिक किए एंड देन वी वेंट टू प्रॉपर्टीज प्रॉपर्टीज में जाते हैं तो अपने पास एक ऑप्शन आता है डिस्क क्लीनअप का ये जगह है कैपेसिटी यहाँ पर डिस्क क्लीनअप जैसे अपने डिस्क क्लीनअप करते हैं तो वो सारे चीज दिखाते हैं फाइल्स यहाँ पर जो कि अपने को जरूरत नहीं है जैसे कि रिसाइकल बिन टेम्पररी फाइल्स डिलीवरी ऑप्टिमाइजेशन फाइल्स ये सब की जरूरत नहीं होती ये अपने आप ही विंडोज ऑटो क्रिएट करते जाते हैं बट वी डोंट नीड इट वंस वी आर डन विद द डे वंस वी आर डन विद द वर्किंग फॉर द डे वी कैन ऑलवेज डिलीट दीज थिंग्स तो इसको सेलेक्ट करें एंड ओके कर सकते हैं सो इट विल डिलीट एंड क्लीन माई डिस्क स्पेस अ लिटिल बिट बट आई एम नॉट डूइंग दिस बिकॉज इट माइट टेक अ फ्यू मिनट्स सो वी डोंट वॉन्ट टू डू इट राइट नाउ अब सेम एक्शन अपने इसमें भी कर सकते हैं अपना डी ड्राइव में पर आप देखोगे सी ड्राइव में ज्यादा जगह लिया हुआ है एंड डी ड्राइव कम जगह लिया हुआ है बिकॉज सारे एप्लीकेशन सी ड्राइव यूज करके खुलते हैं नाउ वी हैव वन मोर थिंग विच इज डी फ्रेगमेंटेशन तो अगर आप सर्च में जाते हो जैसे अपने सेटिंग्स खोले थे डिस्क क्लीनअप भी इफ यू वांट यू कैन ओपन फ्रॉम हियर ये सर्च विंडो बहुत काम का होता है जो भी चीज आपको सर्च करना है आप यहाँ से भी कर सकते हो सो आई जस्ट टाइप इन डिस्क ये मेरे को डिस्क क्लीनअप पे ले आया सेम वे मैं डीफ्रैग टाइप करती हूँ तो वो डीफ्रैग में ले आएगा इफ आई क्लिक ऑन डीफ्रेगमेंटेशन यहाँ पर मेरे कंप्यूटर में जितने भी ड्राइव्स हैं वो सारे दिखेंगे सी ड्राइव डी ड्राइव ई ड्राइव ये करंट स्टेटस में 10 डेज सिंस लास्ट रिट्रीव ये सब क्यों दिख रहा है क्योंकि ये सब मेरा स्टोरेज सेंस खुद से कर रहा है बिकॉज आई हैव सेट दैट स्टोरेज सेंस बट जिसके पास स्टोरेज सेंस का ऑप्शन नहीं है अगर विंडोज 10 के प्रायर वर्जन पे है तो वी कैन ऑलवेज डीफ्रैग इट सो सबसे पहले क्या करना होता है अपने ड्राइव को सेलेक्ट करते हैं एंड वी गो टू ऑप्टिमाइज तो वो क्या करता है मेरा वो ड्राइव को पूरा ऑप्टिमाइज कर देगा ऑप्टिमाइज जैसे ही अपना पूरा होता है देन आई कैन एनालाइज इट कि क्या है क्या नहीं है उसके बाद एक ऑप्शन आएगा डीफ्रैग करने का आई वोंट बी डूइंग इट प्रैक्टिकल बिकॉज ईच एंड एवरी एक्शन विल टेक सम टाइम तो अपने एक एक करके उसको स्टेप करेंगे फर्स्ट विल ऑप्टिमाइज द ड्राइव देन वी विल ट्राई टू एनालाइज इट एंड देन वी विल ट्राई टू डीफ्रैग इट इफ रिक्वायर्ड तो ये क्या होता है इससे ये क्या करते हैं अपना जैसा घर पे अलमारी होता है अपना जो अलमीरा होता है वार्डरोब होता है वो क्या होता है अपने उसको अरेंज करते हैं एक पर्टिकुलर डे अपने बैठे पूरा वार्डरोब को अरेंज कर दिया सब चीजों को जगह पे लगा दिया देन वी सॉ दैट वी हैव लॉट्स ऑफ स्पेस इन आवर वार्डरोब व्हिच वी वर नॉट फाइंडिंग दैट स्पेस बट जैसे जैसे दिन पास होता है 10 दिन गया 20 दिन गया इट इज अगेन द सेम वी आर नॉट फाइंडिंग एनी स्पेस वी थिंक दैट आवर वार्डरोब इज वेरी स्मॉल फॉर वॉट एवर वी हैव एंड इट वेरी फ्रीक्वेंटली हैपेंस विद मी तो ये कंप्यूटर का भी वैसा होता है अपने फाइल्स को जब रखते हैं सेव करते हैं वी डोंट ट्राई टू अरेंज वेरी वेल और समटाइम्स वी कैन नॉट बिकॉज देयर आर हिडन स्पेस इन बिटवीन क्रिएटेड तो ये जो डीफ्रेगमेंटेशन का प्रोसेस होता है दैट हेल्प्स टू क्लीन दैट एक्स्ट्रा स्पेस व्हिच हैज बीन अननेसेसरली क्रिएटेड जिसके वजह से वहां पर कोई फाइल्स नहीं जा पा रहे वो जगह वेस्ट हो रहा है सो दीज स्टेप्स हेल्प्स अस टू क्रिएट दोस स्पेसेस एंड इट बेसिकली डज clean our wardrobe, arrange our wardrobe, which we do manually with our manual wardrobe.
तो ये सारे स्टेप्स अपने लिए वो वार्डरोब का क्लीनिंग का काम करता है. सो दिस वॉज डिफ्रेगमेंटेशन. देन वन मोर इम्पॉर्टेंट थिंग कि जब अपने अपना कंप्यूटर पे वी ओपन आवर बैंक्स एंड सी ऑनलाइन एंड डू ऑनलाइन ट्रांजैक्शंस वेरी फ्रीक्वेंटली व्हेन एवर रिक्वायर्ड, अपनी ये सारी चीज करते रहते हैं. बट देन दिस वॉज वन थिंग विच इवन आई केम टू लर्न फ्रॉम वन ऑफ द साइबर सिक्योरिटी पर्सन कि वी शुड ऑलवेज ट्राई टू ओपन आवर बैंक्स एंड डू बैंकिंग ट्रांजैक्शंस इन इनकॉग्निटो विंडो. It is always safe. It does not store the history of. So basically, what happens is incognito doesn't store any browsing history. If you see, it is written over here. Yeah, browsing history, cookies, and all other information. Generally, क्या होता है कि हम लोग जब एक normal Google Chrome या दूसरा browser use करते हैं, वो speed को रखने के लिए वो आपके last password, last data, सब कुछ को save करके रख लेते हैं. तो दैट नेक्स्ट टाइम व्हेन यू गो, जब आप देखेंगे कि फेसबुक में आप जाते हो आपको बार बार लॉगिन नहीं करना पड़ता है. बहुत सारे ऐसे साइट्स में आपको जाना होता है जिसमें आप लॉगिन नहीं करते, जैसे आप क्लिक करते हो पूरा खुल जाता है. सो ये ओनली पॉसिबल बिकॉज वो कुकी सेव्ड किए हुए, वो ऑटो पासवर्ड सेव किए हुए. इनकॉग्निटो डजंट अलाउ दैट, सो इट इज मोर सिक्योर दैट वे. सो वी शुड ट्राई टू ओपन इन इनकॉग्निटो बाय एनी रीजन. इफ वी ओपन इन अ नॉर्मल ब्राउजर, व्हाट वी शुड डू इज आफ्टर यूजिंग इट we should go to history, and at least if we need the other histories, we should try to select the items which is related to bank and delete those. So suppose ab ye mera bank ka kuch hai to maine inko select kiya, maine bank login kiye the, ye sare details maine select kiye aur delete kar diya. Isse risk khatam nahi hota, risk kam ho jata hai. Mera computer agar hack hua ya koi bhi virus ghusa, to those histories which has been deleted, it's still there in my computer, but then it takes time for the hacker to reach till there. So these small little things helps us to save our important information or crucial information, and to give less chance to the hackers to track those things. Excellent, Sarita, that was very useful. I think you have anything else to say, Sarita? One last thing which I wanted to share is, so now again I'm going to C drive. What I'm trying to show you over here is, बहुत बार ऐसा होता है कि अपना कंप्यूटर में स्पेस एकदम खत्म हो गया है एंड वी डोंट नो हाउ टू सेव दिस प्लेस और टू क्रिएट स्पेस इन अ लाइक इन एन ईजी वे एंड इन अ फास्ट वे. अब मेरे को जगह चाहिए कंप्यूटर में. So what we can do is either in C drive or D drive, कहीं भी अपने जाते हैं, यहाँ पर अपने पास on the right hand side we have an option called search OS C drive. So suppose what I do is I want to find any file in my computer which is of 1 GB. So मैं यहाँ पर एक बार size खाली type की and I press enter. जैसे मैं enter press करती हूँ, यहाँ पर अगर आप देखते हो टॉप राइट में ये सर्च वाला विंडो खुल गया और यहाँ पर सर्च के इतने सारे साइज के ऑप्शंस आ गए. आई वांट टू फाइंड ऑल फाइल्स व्हिच इज ग्रेटर देन 4 GB और 1 to 4 GB. और फिर उसमें क्या कर सकते हैं, अपने देख सकते हैं फाइल कितना पुराना है. इट गिव्स अस ऑल द डिटेल्स एंड देन वी कैन चेक द डेट एंड द फाइल टाइप और द फाइल नेम एंड सी व्हिच ऑल फाइल्स वी डोंट नीड एंड वी कैन डिलीट दोस. सो दैट इज एन ईजी वे टू क्रिएट स्पेस in your computer in case you need in any kind of emergency and you do not find space in your computer. But so, please make sure that you are not deleting any system files, any Windows file. आपके जो practical use की file है, like PDF, Doc, Excel, जो आप use करते हो, उसी को ही आप delete करने की कोशिश कीजिए. कोई भी system related files अगर आपने delete कर दी तो आपका system में problem है. Right. तो ये सारी चीज, बस ये लास्ट चीज था जो कि अपने जिससे अपने कंप्यूटर को थोड़ा ऑप्टिमाइज कर सकते हैं. ग्रेट, थैंक यू सो मच सरिता. आई थिंक दैट वाज द होल पर्पस बिहाइंड टुडे सेशन कि हम अपने कंप्यूटर को कैसे सिक्योर रखें, कैसे क्लीन रखें, कैसे ऑर्गेनाइज करें. और एक बहुत छोटा सा कोशिश था कि हमें सबसे पहले अपने आप को डिसिप्लिन में लाना होगा और फिर छोटी छोटी से डिस्क क्लीनअप, डिफ्रेगमेंटेशन, ये फोल्डर्स को ऑर्गेनाइज करना, क्लाउड को अडेप्ट करना, अपने जब साइट खोल के देख रहे हैं तो उसके यूआरएल पे ध्यान देना, अपने जब ईमेल अपने पास आ रहा है तो उसकी सोर्स क्या है, उसमें सिर्फ नाम नहीं पढ़ना,
उसके पीछे क्या सोर्स है, क्या ऑब्जेक्टिव है, उसको देखना। और बहुत जरूरी है जब अपने पास कोई अटैक हो या कोई तरह का रिक्वेस्ट आए तो हम फोन करके उससे बात करें। ये नहीं कि अगर मेरे पास किसी ने व्हाट्सएप कर दिया या फेसबुक में लिख दिया तो तुरंत हम उनको पैसा ट्रांसफर कर दें। वी नीड टू टॉक टू दैट पर्सन टू मेक श्योर दैट दैट रिक्वेस्ट इज जेन्युइन और नॉट। तो ऐसी छोटी छोटी डिसिप्लिन अगर हम फॉलो करते हैं तो आई थिंक वी कैन डेफिनेटली क्लीन आर कंप्यूटर्स इन अ मच बेटर वे, मेक इट मोर परफॉर्मेबल एंड कैन गो आई कैन गेट अ लिटिल रिस्क फ्री देन अदर्स सो दैट वी गो बियॉन्ड दैट लाइन। ये कोई भी एक्सपर्ट, सिक्योरिटी एक्सपर्ट ये नहीं बोलेगा कि आप जो कुछ भी कर लो स्टिल यू आर बीइंग प्रोन टू रिस्क, बट देन द रिस्क गेट्स रिड्यूस्ड मोर एंड मोर। With that, thank you all so much for giving us the opportunity. I would love to take questions. I and Sarita, in fact, both of us would love to take any questions if you all have. And thank you, Akhil. Thank you, Chairman, for this wonderful opportunity. Sir, I think Sarita ma'am had a question in chat. She was talking about which she told that she will be addressing later on. There was no such question. It was like by the Jaipur branch saying that we are live on the YouTube. So I thought it was an open question. Okay. I also don't see any questions, sir, further. And the chairman says permission, I would request to close this session. And I think we can close, sir. So I would like to thank Sandeep Sanghi, sir, for being a speaker and accepting a request on such a shorter notice. This is a e-memento, sir, which we are generally giving because we can. Yeah. This is physically. This is a new normal of the day. Sir. So kindly accept that. And thank you for being a part of this session, sir. Thank you very much. Thank you. Thank you.